पेट से गुड़गुड़ की आवाज तो आती होगी कभी ना कभी। कब आती है? जब आप खाली पेट होते हो। पर उस गुड़गुड़ का मतलब ये नहीं है कि पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। उस गुड़गुड़ का मतलब ये भी जरूरी नहीं है कि आपको भूख लगी है। उस गुड़गुड़ का मतलब ये होता है कि आपका जो स्टमक है और आपका जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से साउंड क्रिएट हो रहा होता है। और ये हमेशा होता है, लेकिन जब आपका पेट फुल होता है तो उसमें जो वाइब्रेशंस होते हैं वो एब्जॉर्ब हो जाते हैं खाने के द्वारा, फूड के द्वारा। लेकिन जब आप खाली पेट हो तो एब्जॉर्ब करने के लिए कोई मटेरियल नहीं है, तो वो जो वाइब्रेशंस है उसका जो साउंड है वो फिर बाहर सुनाई देता है और हमें लगता है कि पेट गुड़गुड़ हो रही है, हमें भूख लगा है।